मैं अभी गुंजू शर्मा हरियाणा कलाकार, तो मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ ये शानदार किट। भाई इसमें यूज करोगे तो इसके फायदे मेरा पता है ना, तुम तो सारे और उठ जाएंगे। पूछो कि भाई जिसके भी नजला हो, नाक रुकता हो, छींके आती हो और भाई सोने में दिक्कत हो तो भाई इस किट का यूज करो। ये गारंटेड है, वेरीफाई है, क्योंकि मैंने भी इसका इस्तेमाल करा है, मेरे भी नजला था। और इसमें यूज करने के बाद ठीक होगी, मैं अब आराम से घूम सकती हूँ, धूप में खड़ी रह सकती हूँ, ठंडा पानी भी पी सकती हूँ, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। तो भाई इसमें एक बार लेके देखो, अगर आराम नहीं होता है तो मेरी गारंटी है